हेलो एंड वेलकम गाइस, वेलकम टू माय चैनल एंड मैरी क्रिसमस टू यू ऑल। तो बोट का एक और ईयरपॉड्स TWS लॉन्च होने वाला है, बोट एयरडॉप्स 161 ऑन Amazon। डेट्स आर नॉट कंफर्म्ड येट बट जल्द ही लॉन्च होगा। कंपनीज कितने सारे ऑप्शन थ्रो करती हैं यार कि एक बार कस्टमर को कंफ्यूजन हो जाए, और उनके स्पेक्स भी आगे पीछे कुछ रहती हैं, प्राइस वगैरह ऑलमोस्ट सेम रहती हैं। रियली में इतने सारे ऑप्शन होते हैं ना, थोड़ा सा डिसाइड करना डिफिकल्ट हो जाता है। बट इसकी बोट एयरडॉप्स 161 की प्राइस इन्होंने थोड़ी कंपैटिटिव रखी है, 999 का मिलेगा ये। सो या लेट्स टॉक अबाउट इट्स स्पेसिफिकेशंस। तो इसमें हमें 17 घंटे की बैटरी लाइफ मिल जाएगी टोटल प्लेबैक टाइम, केस वगैरह मिलाकर। फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है, 10 मिनट चार्ज करने पर 3 घंटे का बैटरी लाइफ मिल जाएगा हमें। और इसमें एक IWP का टेक्नोलॉजी है, मतलब आप अपना केस खोलते ही आपके फ़ोन से ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा, आपको मैनुअली कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें ब्लूटूथ वर्जन 5.1 का सपोर्ट है, IPX5 वाटर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस है, 10 mm का ऑडियो ड्राइवर है फॉर बेटर क्लैरिटी, और USB टाइप C का चार्जिंग इंटरफेस है। सो ओवरऑल एक गुड डिवाइस है। प्राइस के हिसाब से 999 का है ये। जल्दी आई थिंक लॉन्च होगा ये अमेजॉन पर, और फुली टच कंट्रोल है विद सिरी एंड गूगल असिस्टेंट एक्टिवेशन के साथ। और इसकी बॉडी लॉन्ग बॉडी है, थोड़ा सा यहाँ लटकता रहेगा इस तरीके से। तो या बोट एयरडॉप्स 161 will soon launch on Amazon. Thank you for watching this video, and please hit that subscribe button and like this video, and we'll meet in the next one.